हेलो गाइस, वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर करना। ये दोनों दिवाली गन हैं और ये दोनों कैप रिंग गन हैं। ये दोनों ही एक पिस्टल हैं और पहले हम इस गन को चेक करेंगे और पता करेंगे कि इसकी आवाज़ तेज़ है या इसकी आवाज़ तेज़ है। तो जैसा कि हम इस गन को अब चेक करेंगे, इस गन की गोली आप इसके अंदर लगा सकते हैं और ये इस बटन को खींचने से खुल जाता है। तो चलिए चेक करें। जैसा कि आपने देखा, ये इतनी तेज़ बजती है। अब हम ये स्मॉल गन को टेस्ट करेंगे जो कि एक दिवाली गन है। तो चलिए इसको भी टेस्ट करके देखते हैं। तो जैसा कि आपने देखा, ये थोड़ी कम आवाज़ करी और इसकी साउंड कुछ ज़्यादा ही थी। तो हम इस गन को बेस्ट मानेंगे। इस गन का नाम ये है, जैसा कि आप देख सकते हैं, बी शूटर। इसको आप कहीं से भी परचेस कर सकते हैं। बाय गाइस।